दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हिंदी टेक टाउन चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल बटन को ताकि आप देख पाए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इरशाद और आप देख रहे हैं हिंदी टेक टाउन। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कुछ साउंड इफेक्ट के बारे में जो कि पॉपुलर यूट्यूबर अपने यूट्यूब वीडियोस में यूज़ करते हैं। तो दोस्तों सभी साउंड इफेक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं बिना कॉपीराइट के। तो दोस्तों लास्ट तक इस वीडियो को आप देखते रहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।